दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज देखिए हमारे साइट पे कोर वेल्डर का रिपेयर कर रहे हैं। ये वेल्डर साहब हैं, इनका नाम अनिल है और ये TC बिट रिपेयर कर रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन वेल्डर हैं। कैसा भी कोर वेल्डर हो, ऑवर हो, कोर कटर हो, कुछ भी रिपेयर करना हो इनसे संपर्क कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही सफाई है इनका हाथ का, बहुत ही बेहतरीन वेल्डिंग करते हैं ये। यहाँ पे ये अपना मशीन चल रहा है और लेबर लोग ये टीमी पाइप फिटिंग कर रहे हैं। और ये वीडियो आप लोगों को पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।